बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साढ़े वेखण वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। जनाब अज ईद का पहला दिन है, सब दोस्तों को ईद मुबारक। आज जनाब थानू गाँव की डेयरी की सैर कराने हैं। तो जाना है तो हमारा एक बार निकल दी है पर गाँव वाले उधर निकल दी। ਆਗੇ ਪੈ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਲੀ ਡੱਕੇ ਆਸੂ
ਪਾਇਆ ਨਾ ਕੋਈ